बाढ़ के बाद आप देख सकते हैं कुल्लू का नज़ारा, पूरा रोड यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। भूतनाथ का जो मंदिर है उसके साथ का जो रोड है देख सकते हैं आप, यहाँ से पूरा ख़त्म हो चुका है रोड। और यहाँ देख सकते हैं आप ढेर सारा मलबा है, यानी कि यहाँ पे रोड में ही पूरी नदी आ रही थी। ऊपर वाला पुल बचा है लेकिन यहाँ वाला पुल ख़त्म है। यहाँ थोड़ा आगे से मैं दिखाता हूँ, पुल ख़त्म हो चुका है, गिर चुका है पूरा। ये देख सकते हैं अभी तक सफाई भी नहीं हुई है और ये डंगा कई बार गा चुका है इसको, लेकिन फिर भी बार बार ये जा रहा है।